पानी की जाली बांधने ऊपर ऊपर। हाँ कलर भी बड़ा थैला आएगा थोड़ा इसको। हाँ तो थैली खाली होगा उल्लू आटा डब्बे में खाली करो। ये लो बंद करो मशीन को। आटा रुक जा रुक जा। अरे यार चलो ना आटा निकाल दे। बंद करवाइए थोड़ा बिल कर दो बंद कर दो। पूरा पूरा कम
हेलो, हाँ जी, गाड़ी भर गई। ठीक, और तो खाली करना पूरा। हाँ गया एक मिनट खाली वो क्या वो क्यों वो लगा हुआ है क्या लगा हुआ? वो लगा हुआ है क्या प्लास्टिक वो प्लास्टिक प्लास्टिक। हाँ तो वो क्या वो मुँह बोलो बढ़िया आ गया एक मिनट ये देखो ऐसा निकला, ऐसा निकलेगा कलर भी सफेद हो जाएगा। अभी तो क्या कलर वाला आता था ना, कलर नीला आ गया वाला। ना मैंने कहा था ना उससे बहुत बढ़िया आटा निकला। ये चड्डी में मत लगाया करो बबलू यार। अरे यार गलती हो गई यार जब का घोड़ा बन गया वो आदमी साले आए नहीं ना ढूंढ ही नहीं रहे पानी साले तो भाग रहे अभी आटा ऐसा निकलेगा आपको मजा आ जाएगा, और इससे बढ़िया निकलेगा। वो तो